Ladies and gentlemen, we have with us Dr. Sanjay Kumar, Director, Ministry of Statistics and Program Implementation and member of the BDI Committee. May I now request him to kindly talk about local indicator framework, Panchayat Development Index, computation and data validation mechanism for Panchayat Development Index. Please put your hands together and give a warm welcome. Thank you. Respected Honorable Minister, and secretary, additional secretary, the officers on the dais and off the dais. So it is my great pleasure to be part of this PDI committee and to present this today presentation. So I will discuss about the LIF PDI computation and the data validation mechanism which is required for the Panchayat Development Index. So before it, I will take you through the journey of SDG and how this SDG got originated. Next slide. So as you all have heard the name of Millennium Development Goals, which were adopted by United Nations in the year 2000. So that was from 2000 to 2015. Thereafter, the SDG framework came into picture. So 193 countries are signatory to this SDG framework, and it is having 17 goals and 169 targets. So it is for the period of from 2015 to 2030. So 2000 से 2015 के लिए एक MDG framework का था. Thereafter SDG framework आया जो कि 2015 से 2030 के लिए है. SDG covers all the three dimensions of the development: social dimension, economic dimension, and environmental dimension. So this is a little bit about the institutional arrangement for SDGs in India, how SDGs is being implemented and monitoring in India. So Niti Aayog is the apex body in respect of the SDG implementation. It is a nodal institution to coordinate with all SDG related activities in the country. Niti Aayog has aligned the schemes of Government of India and programs with the SDGs and its associated targets. Further, Niti Aayog also works with states and UTs for localizing the SDGs. And the Ministry of Statistics and Program Implementation, it is responsible for facilitating the SDG monitoring by National Indicator Framework, which MOSPI has developed a National Indicator Framework in consultation with all nine ministries, state governments, UN agencies, and various stakeholders. MOSPI also periodically review this NIF. The indicators in the NIF are not static in nature. The NIF is evolving in nature, and the indicator is being reviewed from time to time. Further, MOSPI supports state and UT on development of sub-national level indicator framework so that SDGs can be monitored at sub-national level also. The line ministries are responsible for implementation of respective SDGs, and they collaborate with MOSPI for development of indicators and providing data. So there are various indicator frameworks which are monitoring SDGs here. So the first one, which is the Model Indicator Framework, which was developed by United Nations. It is called Global Indicator Framework, which has been developed by UN in consultation with the all member countries. So there are right now 248 indicators in Global Indicator Framework, out of which 231 are unique indicator. Then in the line of this Global Indicator Framework, MOSPI has developed a National Indicator Framework, which is right now consists of 286 indicators and 264 are unique indicators, because some indicators are repeated in more than one targets. If we talk about the below national, they are a state indicator framework, and the number of indicator varies from state to state. It's more than 500 in case of Haryana and less than 100 in case of Arunachal Pradesh. So as per the requirement, need and priority of state governments, they have developed their indicator frameworks. Then MOPR has developed this LIF, which committee has refined it, and right now in the LIF there are 416 indicators, and there are some sub indicators also which make it 577 number of indicators. So 361 are unique indicator in our LIF. So local indicator framework, additional secretary also mentioned that there was a committee, expert committee, which discussed about the local indicator framework. So this PDI committee took this the local indicator framework suggested by the expert committee, and we discussed it with the various line ministries, state UTs, with the panchayats, with the UN bodies, to identify, suggest some suitable indicator as per the priority and relevancy with the targets which has been given in LIF.
and to explore data availability, because the indicators, some indicators are very good in nature, but it is very difficult to get data at the panchayat level. So accordingly, we modified the indicator framework. Then PDI committee has prepared this LIF after several rounds of detailed discussion with various stakeholders and field testing at the level, panchayat level in the state of Maharashtra. So this is not, we have not given only a theoretical indicator framework. We have tested it and we found, as sir told, that we are able to get data on most of the indicators in the state of Maharashtra. So right now, the original number of indicators we suggested by the expert committee were 389. Then PDI committee, after discussion, were arrived at 577, total number of indicators. So the in the SDG framework, the hierarchy is like that. First, there are goals, then targets. Within targets, there are indicators. So for example, I have just given one example here. Suppose the goal 3, which talk about good health and well-being. So there is, this is a goal. Under this goal, there are several targets. Like the first target 3.1 is by 2030 to reduce the global maternal mortality ratio to less than 70 per 1 lakh live births. So this is the target. So to monitor this target, there are indicators. The countries are also free to develop their own indicators. So at the global level, there are two indicators, which is first one is about MMR, maternal mortality ratio. Second one on the proportion of births attended by skilled health personnel. So these indicators were examined in national context, and MOSPI, in consultation with the line ministries, were able to identify three indicators: maternal mortality ratio, then percentage of births attended by skilled health personnel, and third one was percentage of women aged 15 to 49 years with live birth for last birth who received antenatal care 4 times or more. जो चार या उससे ज़्यादा ANC कितने महिलाओं को मिली उसके बारे में. इन्हीं इंडिकेटर को डिस्कस किया गया पीडीआई कमेटी में. सो द फर्स्ट, लाइक इन ग्लोबल नेशनल, द फर्स्ट इंडिकेटर वाज मैटरनल मॉर्टिलिटी रेशियो. दिस इंडिकेटर कैप्चर्स द मैटरनल डेथ पर 1 लाख लाइव बर्थ. सो पर 1 लाख लाइव बर्थ इज वेरी अनलाइकली इवेंट फॉर अ पंचायत. सो अकॉर्डिंगली वी मॉडिफाइड द इंडिकेटर एंड मेड इट परसेंटेज ऑफ मैटरनल डेथ्स टू लाइव बर्थ. सिमिलरली जो 4 ANC वाला इंडिकेटर था वो पंचायत में डिस्कस हुआ, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में डिस्कस हुआ, एंड इट वॉज फाउंड दैट की परसेंटेज ऑफ ANC रजिस्ट्रेशन इन द फर्स्ट ट्राइमेस्टर टू टोटल ANC, दिस कैन बी टेक एन इंडिकेटर. फर्स्ट ट्राइमेस्टर में रजिस्ट्रेशन बहुत क्रूशियल है, तो उसको प्रायोरिटी देने के लिए हमने इंडिकेटर बनाया. तो जो भी इंडिकेटर बने हैं वो कहीं ना कहीं ग्लोबल नेशनल इंडिकेटरों के देख के बनाए गए हैं. पंचायतों से उनका रिलेवेंस देखा गया है, और जो टारगेट है उस टारगेट को क्या एड्रेस कर रहे हैं कि नहीं, ऐसे करके हम टोटल इंडिकेटर्स इसमें बने हुए हैं. अब इसे कंप्यूटेशन की बात करें कि पीडीआई कंप्यूट कैसे करते हैं. देयर आर सेवरल स्टेप्स इन कंप्यूटेशन. सो सबसे पहले कंपाइलेशन ऑफ रॉ वैल्यूज ऑन द इंडिकेटर्स. सारा का सारा रॉ डेटा कलेक्ट किया. ये हमने जो टेस्टिंग की थी महाराष्ट्र में उसके बेस पर बता रहे हैं कि सारा का सारा रॉ डेटा कलेक्ट किया एंड कन्वर्ट द बाइनरी वेरिएबल्स इनटू न्यूमेरिक वैल्यूज. देयर आर सर्टेन इंडिकेटर्स ऑफ यस एंड नो टाइप ऑफ रिस्पॉन्स इज देयर. तो उनको सबको अब न्यूमेरिकल वैल्यू में कन्वर्ट किया गया है. देन वेटेज ऑफ इंडिकेटर. नाउ द वेट फॉर एनी इंडेक्स इज वेरी क्रूशियल कंपोनेंट. सो हियर वी वर फॉर, इफ यू टॉक अबाउट GPE, वी हैव रिकमेंडेड इक्वल वेट फॉर ऑल द इंडिकेटर्स, बिकॉज इसमें हम एक SDG दूसरे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो डिसाइड कर पाना मुश्किल था कि पॉवर्टी वाला इंडिकेटर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हेल्थ वाले या फूड सिक्योरिटी वाले. सो वी डिसाइडेड टू टेक इक्वल वेट्स एट GP लेवल. देन थर्ड स्टेज इसमें नॉर्मलाइजेशन ओवरऑल स्कोर, जिसमें कि सारे के सारे वैल्यूज को रिस्केल किया जाता है बिटवीन 0 to 100. आई विल डिस्कस इट लेटर ऑल्सो. तो जब एक बार रिस्केल कर दिया सारी वैल्यूज को फ्रॉम 0 to 100, उसके बाद सब के सब जो वैल्यूज निकली हैं इंडिकेटर लेवल, जितने इंडिकेटर की वैल्यूज हैं उनको अर्थमेटिक मीन लेके हर थीम का एक GP के अंदर में स्कोर बनाया गया. सो थीम वाइज आपके 9 थीम है तो वी विल गेट 9 different स्कोर्स, और इन 9 different स्कोर्स का ज्योमेट्रिक मीन लेके पूरा PDI बनाया गया है GP के लिए. और इसमें हम लोगों ने महाराष्ट्र में भी प्रयास किया था उसका कि वी हैव नाउ GP लेवल स्कोर. सो GP से अगर ब्लॉक में जाना है तो जो उस GP का पॉपुलेशन शेयर है ब्लॉक में, उसको लेके हम ब्लॉक लेवल की PDI ये इंडेक्स बना सकते हैं. फिर ब्लॉक से लेकर अगर डिस्ट्रिक्ट तक जाना है तो ब्लॉक की जो पॉपुलेशन का शेयर लेके हम लोगों ने डिस्ट्रिक्ट सजेस्ट किया है. फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट टू स्टेट, स्टेट टू सेंटर, इट कैन बी डन. सो जो इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि रिस्केलिंग कैसे की गई है. जो इंडिकेटर्स हैं, इंडिकेटर्स की वैल्यू, देर आर सर्टेन इंडिकेटर्स, उनकी वैल्यू इन रुपीज है, किसी की पर 1000 लाइव बर्थ में है, किसी इंडिकेटर कोई परसेंटेज में है,
कोई प्रपोर्शन में है, तो सबको कंपेयर करने के लिए इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट टू कन्वर्ट ऑल द इंडिकेटर्स बिटवीन 0 to 100. तो सारे के सारे इंडिकेटर्स को 0 से 100 के बीच में लाया गया. तो उसको लाने के लिए एक छोटा सा प्रोसेस है जो कि इंटरनेशनली एक्सेप्टेड प्रोसेस है. हम लोगों ने कई ग्लोबल इंडाइसेस एज वेल एज नीति आयोग का SDG इंडिया इंडेक्स और बहुत सारे इंडेक्सेस को कंपेयर किया, स्टडी किया. तो LIF में 2 kind के इंडिकेटर हैं. देर आर 2 kind ऑफ इंडिकेटर इन LIF. वन इज पॉजिटिव इंडिकेटर, अंदर वन इज नेगेटिव इंडिकेटर. पॉजिटिव इंडिकेटर वो जिनका बढ़ना पंचायत या कंट्री के लिए अच्छा है. फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें कि परसेंटेज हाउस होल्ड हु गॉट बेनिफिट्स फ्रॉम द हाउसिंग स्कीम, या कितने लोगों को जो परसेंटेज ऑफ फंक्शनल हाउस होल्ड टैप कनेक्शन कितनों के पास है, या इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी कितनी है. इस टाइप के जो इंडिकेटर हैं पॉजिटिव इंडिकेटर्स हैं. तो इनके लिए जस्ट फॉर्मूला दिया, आई विल ज़्यादा डिटेल में उसे डिस्कस नहीं करूँगा कि उसको निकालने के लिए जैसे लिखा है फॉर्मूला एक्स माइनस मिनिमम एक्स अपॉन मैक्सिमम एक्स माइनस मिनिमम एक्स. तो एक स्टैंडर्ड ये जो भी इंडिकेटर है इस फॉर्मूले में हमने उसको अप्लाई करके 0 to 100 में कन्वर्ट किया है. फिर कुछ टाइप के नेगेटिव इंडिकेटर हैं, जैसे कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करें जिनका घटना बेहतर होगा, या परसेंटेज ऑफ चिल्ड्रन जो एनेमिक हैं, तो इनके लिए फिर लिटिल बिट फॉर्मूला में चेंज होता है. तो इस मेथड को लगा के सारे स्कोर्स को हमने नॉर्मलाइज किया है कि सो दैट ऑल द इंडिकेटर कैन बी कन्वर्टेड इनटू अ यूनिटलेस वैल्यू बिटवीन 0 to 100. 0 से 100 के बाद जो आपको मैंने प्रोसेस बताया कि अर्थमेटिक में ले लिया है थीमेटिक लेवल पे, फिर थीम से अगर आगे बढ़े हैं तो उसका ज्योमेट्री में लेके PDF कैलकुलेट किया है. सो ये सब चीज़ें थ्रोटिकली नहीं, जो सर ने आज जो मंत्री महोदय ने रिपोर्ट भी रिलीज की है उस रिपोर्ट में सारा कुछ दिया गया है. हमने प्रूफ ऑफ कंसेप्ट तैयार किया जहाँ पर कि इन इंडिकेटरों को टेस्ट किया गया कि वाकई में इनका डेटा अवेलेबल है कि नहीं है. जब हम लोगों ने पंचायत विजिट किया था महाराष्ट्र में तो ये पाया गया कि बहुत सारा डेटा पंचायतों के रजिस्टर में है, पंचायत के पास कहीं ना कहीं अवेलेबल है, बस ज़रूरत है उन सबको कहीं किसी सिस्टम में इनकॉर्पोरेट करने की. तो एक प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट भी इस रिपोर्ट में दिया गया है जिसके बेसिस पे जो जसदा पुणे की टीम है और काफ़ी उसमें ग्राम सेवक प्लस जो रिप्रेजेंटेटिव थे वहाँ के इलेक्टेड सिलेक्टेड, उन सब से हमने डिस्कस किया. उसके बाद 30 ग्राम पंचायत को इस प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट में वी हैव कवर्ड इन द डिस्ट्रिक्ट ऑफ पुणे, सांगली, सतारा एंड सोलापुर. वहाँ की 30 GPs को लिया गया है, 14 अलग अलग डेटा सोर्स आइडेंटिफाई किए जो कि फॉरेस्ट इन्वेस्टमेंट्री, ये सब डेटा सोर्स हमने इंडिकेटर के साथ लिखे हैं. 570 इंडिकेटर हैं जो डेटा पॉइंट्स हैं, 686 उनके लिए ये डेटा सोर्सेस हैं. फिर कॉमन इंडिकेटर, क्योंकि इतने बड़े इंडिकेटर में कुछ इंडिकेटर्स होता है किसी GP के लिए रिलेवेंट ना हो, तो जो कॉमन इंडिकेटर है हम कंपेयर करेंगे तो कॉमन चीज़ों पर ही कंपेयर सारे GPs को करेंगे. तो देन कॉमन इंडिकेटर को लेकर हमने PDI कैलकुलेशन किया है. सो ये इसका प्रूफ ऑफ कंसेप्ट आपको इस रिपोर्ट में भी मिलेगा पूरा. देन द नेक्स्ट स्टेप इज अ डेटा वैलिडेशन मैकेनिज्म फॉर PDI. सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप इन कैलकुलेटिंग द PDI. जैसे अभी एडिशन सेक्रेटरी सर ने भी बोला कि डेटा वैलिडेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वालिटी डेटा की बहुत इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज अगर गार्बेज इन गार्बेज आउट होगा. तो डेटा वैलिडेशन का मतलब यहाँ पर है कि वी इंश्योरिंग डेटा एक्यूरेसी एंड क्वालिटी ऑफ डेटा बिफोर प्रोसेसिंग फॉर PDI कमेटी. तो डेटा वैलिडेट करने के लिए डेटा जैसे इस पूरा उसमें भी बताया गया कि NIC एक पोर्टल डेवलप करेगा, साथ में हो सकता है कि जो डेटा एंट्री भी करनी पड़े, API के माध्यम से डेटा आएगा. तो जो भी माध्यम से डेटा आया उसका वैलिडेशन बहुत इंपॉर्टेंट है. वी आर हैविंग 2.69 अराउंड लाइक पंचायत इन द कंट्री, 416 टोटल इंडिकेटर प्लस 161 सब इंडिकेटर मिला के 577 इंडिकेटर्स हैं. और अगर मैं न्यूमरेटर डिनोमेटर को अलग से काउंट करूँ तो देर आर 688 डेटा पॉइंट्स. तो एक काफ़ी लार्ज डेटा सेट हमारे पास आने वाला है जब हम PDI कैलकुलेट करेंगे. तो यहाँ पर डेटा वैलिडिटी बहुत क्रूशियल रोल प्ले करेगी जो कि इसकी डेटा फ्यूचर में PDI की रिलायबिलिटी, उसकी यूजेबिलिटी कहाँ तय होगी, ये सब कुछ निर्भर करेगा डेटा वैलिडेशन पे. अब इसमें एक एग्जांपल मैं आपको देना चाहता हूँ MOSPI का, जो हम कैसे डेटा वैलिडेट कर रहे हैं. MOSPI रिलीजेज ऑल इंडिया कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स एंड करस्पॉन्डिंग इन्फ्लेशन रेट फॉर रूरल एंड रूरल अर्बन एंड कम्बाइंड एवरी मंथ. तो हमारा मेरा मंत्रालय सांख्यिकी मंत्रालय हर महीने आप अखबार में पढ़ते होंगे 12 तारीख को हम डेटा रिलीज करते हैं महंगाई का, कि महंगाई दर कितनी है. रिटेल इन्फ्लेशन इज बीइंग रिलीज बाय MOSPI. तो आज महंगाई बढ़ी है घटी है वो काफ़ी हर महीने निकाला जाता है. उसके लिए हम जो डेटा कलेक्ट करते हैं, मंथली डेटा इज कलेक्टेड फ्रॉम अराउंड 2300 विलेजेज एंड अर्बन मार्केट्स. लगभग 2300 अर्बन मार्केट्स और गाँव हैं जहाँ से डेटा हर महीने आता है. और अराउंड 5.5 लाख डेटा पॉइंट्स आर वैलिडेट एवरी मंथ.
हर महीने 5.5 लाख डेटा पॉइंट हमारे पास आता है जिसको कि स्क्रूटनी होती है। इतने बड़े डेटा पॉइंट की स्क्रूटनी एक लेवल पे संभव नहीं है, तो जहां से डेटा एंट्री होती हो रही है राइट फ्रॉम दैट पॉइंट, उसमें हर किसी का कंट्रीब्यूशन है स्क्रूटनी करने में, डेटा वैलिडेट करने में। तो इसको हम ये जो डेटा होता है ये आपका आटा दाल चावल कपड़ा उनका भाव दवा का भाव बच्चों की स्कूल की फीस डीजल पेट्रोल का दाम सब कुछ इसमें इंक्लूड है। तो वो डेटा हमारे पास, हमारा जो डेटा एंट्री ऑपरेटर जो प्राइमरी वर्कर है जीएसओ जिसको हम जूनियर फिस्कल ऑफिसर्स कहते हैं, दे एंटर दिस डेटा फ्रॉम द फील्ड ऑफिसेस। कंट्री में हमारे लगभग 200 फील्ड ऑफिसेस है, वहां से डेटा एंटर होता है। द डेटा इज एंटर्ड इनटू सीपीआई पोर्टल डेवलप बाय एनआईसी। तो एनआईसी ने एक पोर्टल डेवलप किया, उसमें डेटा एंट्री कर रहे हैं। जो पोर्टल में डेटा एंट्री करते हैं देयर आर सर्टेन अलर्ट्स ऑल्सो। अगर डेटा एंट्री कर रहा है अगर कुछ उसने गलती से 0 और दबा दिया तो अलर्ट देगा कि आप पिछली बार की तुलना में इसको 100 गुना बढ़ा रहे हैं या 10 गुना बढ़ा रहे हैं। इस टाइप के अलर्ट डिफरेंट टाइप के सॉफ्टवेयर में ही हैं जो मैं उम्मीद करता हूं कि हमारे वाले सॉफ्टवेयर में भी होंगे कि आपकी गलती से कोई डेटा ऐसा एंटर ना कर दें। फिर जो सुपरवाइजरी ऑफिसर उसके ऊपर सीनियर सेक्शनल ऑफिसर है उसके लिए कंपलसरी है कि डेटा वैलिडेट करना, उसके बिना वो डेटा आगे बढ़ेगा ही नहीं। आप समझिए कि हर महीने की 12 तारीख को उनको इंडेक्स निकालना है और हमारे पास कल उतना ही टाइम होता है। 30 दिन के अंदर में डेटा स्क्रूटनी कलेक्शन स्क्रूटनी वैलिडेशन कंपाइलेशन सब कुछ हो जाता है। तो बहुत शॉर्ट टाइम 2-3 दिन के अंदर में जो सुपरवाइजरी ऑफिसर है उसके पास डिफरेंट डायग्नोस्टिक टूल्स भी बना रखे हैं रिपोर्ट्स उसी में एनआईसी में कि भाई फला आइटम में 20% जंप हो गया है, इसमें 30% हो गया, तो अलग अलग उसमें कैटेगरी बनी हुई है। तो वहां पर उसको बहुत कंपलसरी है, अगर वो उसको कंपाइल उसको वैलिडेट नहीं करेगा डेटा आगे नहीं जाएगा। देन एट सेंट्रल लेवल फिर जो मॉस्पी की टीम जो हमारी दिल्ली में बैठी हुई है फिर वो डिफरेंट डायग्नोस्टिक टूल यूज करके इसको वैलिडेट करती है। सो दिस इज अ डेटा वैलिडेशन प्रोसेस फॉर अवर सीपीआई विच आई सपोज इट विल बी फॉर पीडीआई ऑल्सो। सो जस्ट आई विल कंक्लूड विद दिस स्लाइड कि पीडीआई के लिए भी डेटा वैलिडेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और वेरियस लेवल पर हमें डेटा वैलिडेशन चाहिए होगा, भले वो पंचायत लेवल पर हो, पंचायत लेवल पर जहाँ पर डेटा आप किसी भी माध्यम से एपीआई के माध्यम से या और डेटा एंट्री के माध्यम से उसमें डेटा आ रहा है। सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एट पंचायत लेवल। फिर पंचायत से ब्लॉक में कई स्टेट्स में जैसे एडीओ स्टैटिस्टिक्स की पोस्ट होती है या उस उन लोगों को या जो हमारे और कोई ऑफिसर उनको इन्वॉल्व कर सकते हैं डेटा वैलिडेशन के लिए। फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे नेक्स्ट वैलिडेशन होगा, फिर स्टेट लेवल पे उसका एक वैलिडेशन प्रोसेस होना चाहिए कि स्टेट लेवल ऑफिसर सपोज टू वैलिडेट ऑल द डेटा फॉर ऑल द डिस्ट्रिक्ट। फिर लास्ट में सेंट्रल लेवल पर जो पीडीआई बनाएगा पंचायत इस मंत्रालय में तो वो फिर डेटा वैलिडेशन के लिए उसके पास डिफरेंट टूल होंगे, क्योंकि जो यहाँ पर बनाएगा उसके लिए उतने लाखों पंचायत का डेटा देख पाना थोड़ा मुश्किल है। हालांकि उसके पास डेटा डिफरेंट डिफरेंट पंचायत सारा कंपेयर कर सकते हैं, दे आर सम डायग्नोस्टिक टूल्स टेक्निक्स। सो दिस इज अ डेटा वैलिडेशन प्रोसेस विच विल डिसाइड द क्वालिटी डायरेक्शन एंड द यूजेबिलिटी ऑफ पीडीआई। सो विद दैट I will stop here. Thank you. Thank you very much.